सोनीपत फार्मास्यूटिकल कंपनी के जो 3 ड्रग्स WHO ने मेंशन किए हैं, उनका तो अभी हमने सैंपल भेजा हुआ है सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी कलकत्ता में। उसकी अभी रिपोर्ट नहीं आई। उसकी रिपोर्ट आने पर हम कार्रवाई करेंगे। परंतु केंद्र और हरियाणा के ड्रग डिपार्टमेंट ने इसकी जॉइंट इंस्पेक्शन की थी। उसमें काफ़ी कमियां मिली, लगभग 12 कमियां उसमें मिली। उनको मद्दे रखते हुए अभी ये फैसला किया गया है कि इसकी टोटल प्रोडक्शन बंद कर दी जाए और उसका हमने नोटिस दे दिया है।